तो यार मेरे पास काफी रिक्वेस्ट आती है कमेंट सेक्शन में कि अनमोल भाई 1 लाख से अंदर अंदर का कोई अच्छा सा गेमिंग पीसी बिल्ड बताओ, मतलब जिसमें हम सारी गेम्स लगभग अल्ट्रा सेटिंग्स में अच्छे खासे एफपीएस में खेल सके। तो आज मेरे साथ AMD ने और काफी सारी और ब्रांड्स ने कुछ प्रोडक्ट शेयर करे हैं जिससे हम एक पीसी बिल्ड करने वाले हैं, जिसका जो प्राइस रहेगा वो 1 लाख से अंदर अंदर रहेगा, यानी 95-96,000 के आसपास। और फिर वीडियो के लास्ट में मैं उसमें गेम्स भी टेस्ट करके दिखाऊंगा कि कैसे आपको परफॉर्मेंस मिलती है, कितने एफपीएस कौन सी गेम में कौन सी सेटिंग्स में मिल जाते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट सेक्शन में बताओ और कौन कौन से आप पीसी बिल्ड्स देखना चाहते हो, मतलब कितने प्राइस रेंज के। तो मैं आगे फ्यूचर में आपके लिए वो भी पीसी बिल्ड्स ला दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं 1 लाख के अंडर पीसी बिल्ड में और फिर गेम्स भी टेस्ट करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको बता दूं ये एक राइजन बेस्ड पीसी बिल्ड होने वाला है और मुझे पर्सनली AMD राइजन ज्यादा इसलिए पसंद है क्योंकि इसमें आपको ज्यादा कोर्स और ज्यादा थ्रेड्स देखने को मिलते हैं, जो कि आपकी गेमिंग के साथ साथ और भी काफी टास्क आसानी से करवा देते हैं। जैसे कि आप लाइव स्ट्रीमिंग करना चाहते हो, वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, फोटोज एडिटिंग करना चाहते हो, तो ये टास्क आपके गेमिंग के साथ साथ काफी अच्छे से हो जाते हैं। इसलिए मैं सबको सजेस्ट करता हूँ हमेशा AMD का राइजन ही प्रोसेसर। तो इस पीसी बिल्ड में भी ऑब्वियसली मैंने यूज करा है AMD का राइजन 5 3600X। मेरे पीसी में 2600 है जो कि सेकंड जनरेशन का प्रोसेसर था, लेकिन इसमें बिल्कुल लेटेस्ट 3rd जनरेशन का प्रोसेसर यूज करा गया है। और इस प्रोसेसर में आपको देखने को मिलते हैं 6 कोर और 12 थ्रेड्स। तो इन्हीं चीज की मैं बात कर रहा था क्योंकि इसमें आपको थ्रेड्स ज्यादा मिलते हैं, इसलिए आप जो है मल्टीटास्किंग कर सकते हो, अच्छे से वीडियो एडिटिंग कर सकते हो। तो 12 थ्रेड्स काफी सही हो जाते हैं फिर वो उस हिसाब से। और इसी के साथ साथ आपको राइजन प्रोसेसर्स में देखने को मिलती है सेंस MI टेक्नोलॉजी। तो ये क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ जल्दी से। तो इस टेक्नोलॉजी में आपको फीचर मिलता है जो ट्यून करता है पावर और परफॉर्मेंस को आपके नीड्स के अकॉर्डिंग। मतलब जैसे आपको किसी टास्क के लिए ज्यादा पावर या परफॉर्मेंस की जरूरत है तो प्रोसेसर खुद को ट्यून कर लेगा और वो सब पॉसिबल हो पा रहा है मशीन इंटेलिजेंस की वजह से। इसके अलावा ये टेक्नोलॉजी आपकी बैटरी लाइफ को भी इंक्रीज करती है बाय ऑप्टिमाइजिंग द पावर कंजप्शन। तो इन शॉर्ट ये टेक्नोलॉजी अच्छी परफॉर्मेंस के लिए क्लॉक स्पीड को इंक्रीज कर देगी, जो कि काफी अच्छा है। और ये सब पॉसिबल मैंने जैसे कि आपको बताया जो मशीन इंटेलिजेंस है उसकी वजह से हो पा रहा है। इसी के साथ साथ ये टेक्नोलॉजी डेटा को प्री फैच करके और प्रिपेयर करके रखेगा प्रोसेसर के लिए, जिससे कि आपके टास्क जो है वो काफी जल्दी जल्दी हो जाएंगे। तो यार ये जो सेंस MI टेक्नोलॉजी है ये काफी ज्यादा हेल्प करती है आपको गेमिंग में, जैसे कि मैंने आपको समझा ही दिया पूरा का पूरा। इसके बाद बात कर लेते हैं अपने दूसरे बड़े कंपोनेंट की, जो कि क्या है ग्राफिक कार्ड। तो इसमें हमने यूज करा है ASUS की तरफ से आने वाला AMD Radeon 5700 XT 8GB वाला OC एडिशन ग्राफिक कार्ड। और इस ग्राफिक कार्ड की परफॉर्मेंस तो हम लास्ट में टेस्ट कर ही लेंगे जब सारी गेम्स में रन करके आपको दिखाऊंगा। और प्राइसेस में सबके अलग अलग नहीं बता रहा, बाकी आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, उसमें लिंक्स दे दूंगा क्योंकि रेट्स जो है वो ऊपर नीचे होते रहते हैं। लेकिन इतना कंफर्म है ये सारे प्राइसेस आपको लास्ट में जाके 1 लाख से कम पड़ेंगे, 95,000 या 96,000 के आसपास। तो घबराने वाली बात नहीं है, 1 लाख से ऊपर बजट नहीं जाएगा बिल्कुल भी। और हाँ, इसमें आपको AMD का Radeon सॉफ्टवेयर भी मिलेगा जो कि क्या आपके ग्राफिक्स के जो ड्राइवर्स है उसको अप टू डेट रखेगा, चाहे गेम कोई भी हो लेटेस्ट से लेटेस्ट। तो AMD जो है वो बड़े बड़े जितने भी ई स्पोर्ट टाइटल्स है उनके डेवलपर्स के साथ काम करती रहती है, ताकि जो ड्राइवर्स के मामले में सपोर्ट है वो आपको मिलता रहे टाइम टू टाइम और आपकी परफॉर्मेंस जो है वो बिल्कुल भी मतलब कि कॉम्प्रोमाइज ना हो और बेस्ट परफॉर्मेंस मिले आपको ग्राफिक कार्ड से अपने। और इसी के साथ साथ आपको AMD के GPUs में देखने को मिलती है फ्री सिंक टेक्नोलॉजी। तो ये टेक्नोलॉजी क्या करती है, आपकी जो गेम प्ले है उसको बिल्कुल भी चोपी नहीं बनाती है, आपको बिल्कुल स्मूथ एक्सपीरियंस मिलता है। इसका जो GPU है और जो मॉनिटर होता है आपका वो सिंक कर लेते हैं एक दूसरे से, तो उसकी वजह से आपकी गेम बिल्कुल भी लैग नहीं करती है और बिल्कुल आपको वैसा ही एक्सपीरियंस देखने को मिलता है अपने मॉनिटर में जैसा आपका ग्राफिक कार्ड परफॉर्म कर रहा है। मतलब जितने FPS आपका ग्राफिक कार्ड दे रहा है उतना ही आपको मॉनिटर में भी देखने को मिलेगा। लेकिन इसके लिए ये शर्त है कि आपके मॉनिटर में भी फ्री सिंक का सपोर्ट होना चाहिए। तो यार इतना महंगा पीसी ले रहे हो, ऑब्वियसली गेमिंग मॉनिटर भी अच्छा लोगे ही, तो उसके बारे में मैं वीडियो में लास्ट में थोड़ा बता दूंगा कौन सा मॉनिटर लेना चाहिए आपको। लेकिन ये जो टेक्नोलॉजी है भाई साहब एक नंबर की, आपको बिल्कुल भी इमेज टीयरिंग और चॉपीनेस देखने को नहीं मिलेगी। तो मेरे ख्याल से ये काफी अच्छी बात है गेमर्स के लिए। इसके बाद बात करते हैं मदरबोर्ड की। मदरबोर्ड इसमें यूज करा गया है ASUS की तरफ से आने वाला ROG Strix X570E गेमिंग मदरबोर्ड। इस मदरबोर्ड में आपको 2 M.2 के स्लॉट्स मिलते हैं और ये एक प्रीमियम क्वालिटी का गेमिंग मदरबोर्ड है। तो सारे कंपोनेंट्स आप बढ़िया लगा रहे हो, बजट भी 1 लाख तक का है, तो यार गेमिंग के लिए अच्छा एक मदरबोर्ड भी होना चाहिए जिसके कंपोनेंट्स जो है वो काफी अच्छी क्वालिटी के हो, ताकि आप घंटों घंटों अगर गेमिंग करो भी तो कंपोनेंट्स को कोई भी फर्क ना पड़े उस चीज से। अब वैसे तो ये मदरबोर्ड काफी बढ़िया है, लेकिन मुझे इस मदरबोर्ड की एक सबसे अच्छी बात लगी कि ये सपोर्ट करता है स्टोर MI टूल को। तो ये AMD का स्टोर MI काफी बढ़िया और काफी पावरफुल टूल है। ये आपके पीसी के लोड टाइम को और बूट टाइम को काफी ज्यादा कम कर देता है। तो अगर आपके पीसी में एक SSD नहीं लगी
लगी हुई है और एक नॉर्मल हार्ड डिस्क लगी है, तब भी आपकी जो पीसी की परफॉर्मेंस है वो बहुत तेज हो जाएगी इस टूल की मदद से। तो ये टूल क्या करता है, आपकी जो इंपॉर्टेंट फाइल्स है उसको पहले से ही रेडी करके रखता है, ताकि जैसे ही आपको उनकी जरूरत पड़े वो फटाफट से आ जाए। तो इससे जो आपका लोड टाइम है और बूट टाइम है काफी कम हो जाता है। और इसी टूल की मदद से आप अपने रैम की 2 GB तक यूज कर सकते हो इन फाइल्स को स्टोर करने के लिए, ताकि आपकी परफॉर्मेंस जो है वो और अच्छी से अच्छी हो जाए। लेकिन ये जो टूल है कुछ ही गिने चुने मदरबोर्ड्स में सपोर्ट करता है और इस वाले मदरबोर्ड में इसका पूरा सपोर्ट है। तो आप ये चीज भी डाउनलोड कर सकते हो और अपने पीसी की स्पीड को काफी ज्यादा इंक्रीज कर सकते हो। इसके बाद बात करते हैं रैम की। तो इसमें हमने यूज करी है कॉर्सर की 8 GB की 2 रैम स्टिक्स, यानी टोटल जो मेमोरी है रैम की वो है 16 GB, और मेरे हिसाब से 16 GB काफी इनफ है, इसके ज्यादा आपको जरूरत पड़ेगी भी नहीं रैम की। बाकी स्टोरेज की बात करूं तो इसमें मैंने यूज करी है सैमसंग की 500 GB की SSD। अब अलग से हार्ड डिस्क लगाने का मतलब नहीं बनता, इसलिए मैंने सोचा एक 500 GB की SSD लगा दी जाए। स्पीड और स्टोरेज भी काफी सही हो जाती है, मतलब 500 GB। तो बाकी कैबिनेट और पावर सप्लाई की बात करी जाए तो कैबिनेट हमने कॉर्सर का यूज करा है और पावर सप्लाई है BS650, यानी कि 650 वॉट की पावर सप्लाई जो कि आती है कॉर्सर की तरफ से। तो ये तो हो गया हमारा पूरा पीसी बिल्ड, जिसका जो टोटल प्राइस पड़ता है वो पड़ता है 95 या 96,000। प्राइजेस ऊपर नीचे होते रहते हैं, डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, जो भी लेटेस्ट प्राइसेस होंगे वो मैं डाल दूंगा। पर ये है कि आपका 1 लाख से अंदर अंदर ये पीसी बिल्ड बनता है। और अब बात करते हैं गेम्स की कि कौन सी गेम में कितने FPS देखने को मिलते हैं, कौन सी सेटिंग्स में। लेकिन ये जो हमने पीसी बिल्ड किया है इसकी पूरी पावर को निचोड़ने के लिए हमें एक मॉनिटर भी काफी अच्छे वाला चाहिए, मतलब जिसका रिफ्रेश रेट ज्यादा हो और गेमिंग मॉनिटर हो वो। अब छोटा मोटा आप नॉर्मल HD मॉनिटर यूज करोगे तो उसमें आपको इतनी अच्छी परफॉर्मेंस ऑब्वियसली नहीं मिलेगी, इसलिए इस वीडियो में मैंने यूज करा है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला ORS CB27F27 इंचेस का 165 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट वाला फुल HD मॉनिटर, और इसका जो रिस्पॉन्स रेट है वो है 1 ms का। तो काफी बढ़िया गेमिंग मॉनिटर है ये। अब लेना ना लेना गेमिंग मॉनिटर वो आपकी मर्जी है, लेकिन अगर आपको अपने पीसी की पूरी पावर निचोड़नी है, अच्छे से पूरा परफॉर्मेंस लेना है अपने पीसी से, तो एक अच्छा गेमिंग मॉनिटर होना जरूरी है, वरना आपको उतने अच्छे FPS नहीं मिलेंगे। इसलिए इस वीडियो में मैंने इस मॉनिटर का यूज करा है। काफी अच्छा मॉनिटर है। 2 इसमें आपको HDMI स्लॉट्स मिलते हैं, एक आपको डिस्प्ले पोर्ट मिलता है और 2 इसमें USB 3 के पोर्ट मिलते हैं। तो इसका भी लिंक कोशिश करूंगा नीचे डाल दूं, आप देख लेना प्राइस जो भी चल रहा होगा अभी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये मॉनिटर सपोर्ट करता है AMD के फ्री सिंक टेक्नोलॉजी को। तो आपका जो ग्राफिक कार्ड और मॉनिटर है वो दोनों सिंक हो जाएंगे एक दूसरे से, और आपको परफॉर्मेंस जो मिलेगी वो 1 नंबर की मिलेगी, मतलब गेम्स में बिल्कुल भी लैग देखने को नहीं मिलेगा। तो ये एक काफी अच्छी चीज है। और अब फटाफट से आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाता हूँ गेम्स के पूरे FPS, कौन सी गेम कितने FPS कौन सी सेटिंग्स में दे रही है। तो यार अगर आपको मैं फाइनली शॉर्ट में बताऊं तो 1 लाख के अंदर ये काफी अच्छा पीसी बिल्ड है। मेरे को नहीं लगता इससे अच्छा पीसी बिल्ड बन सकता है 1 लाख के अंदर अंदर। गेम्स की जो परफॉर्मेंस है वो आपने देख ही लिया, किस गेम में कितने FPS मिल रहे थे, और काफी अच्छे FPS मिल रहे थे। सारी गेम्स अल्ट्रा सेटिंग्स में रन कर रही थी और काफी सही FPS निकल रहे थे। बाकी आप कमेंट सेक्शन में बताना आपकी क्या राय है इस मामले में, और कौन कौन ये पीसी बिल्ड करवाने वाला है आने वाले टाइम में, तो वो भी कमेंट सेक्शन में सब बता देना। और फिर से बता रहा हूँ AMD मैं इसलिए ज्यादा सजेस्ट करता हूँ क्योंकि उसमें ज्यादा थ्रेड्स देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह
से आप मल्टीटास्किंग भी कर सकते हो। आजकल हर कोई गेम्स के साथ साथ लाइव स्ट्रीमिंग भी करना चाहता है, तो उनके लिए AMD बेस्ट है। बाकी आप लोग समझदार हो ही। तो चलो इस वीडियो के लिए इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। कमेंट सेक्शन में बताओ कौन कौन ले रहा है ये पीसी, या फिर कोई और पीसी बिल्ड आप देखना चाहते हो। जो भी प्राइस रेंज है वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे इस तरह की एक और एक्साइटिंग वीडियो में। टिल देन गुड बाय एंड एज ऑलवेज तीखे रास्तों पे नहीं पड़ना फीका। बाय।